दर्द के लिए इनको CBD ऑयल भी दिया है। आज कपिंग भी की है क्योंकि ये दिक्कत ज़्यादा बता रही थी। यस, वेलकम फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर जीतू मिश्रा। मेरे साथ एक ब्यूटीफुल लड़की है, अश्मिता नाम है। अश्मिता 28 साल की हैं और 28 साल की उम्र में इन्होंने कम से कम 4-5-6 साल दर्द के साथ, सही बोल रहा हूँ, 4-5-6 साल? जी जी 2019 18-19 हाँ, तो 2019 से अब तक 5 साल 6 साल इन्होंने सिर्फ दर्द के साथ, डॉक्टरों के चक्कर के साथ ही बिताए हैं और उसकी वजह से इन्होंने लाखों रुपए खर्च कर दिए और आराम नहीं मिला। मैंने इनसे 5-7 दिन के लिए थेरेपी मांगी है और इनको इंसोल के लिए बोला है। इनको समझाया है कि थेरेपी से भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इनके लिए इंसोल है क्योंकि ये फ्लैट फीट हैं और सारी एश्योरेंस दी है मैंने, अगर आप ठीक नहीं होगे तो हर चीज़ के लिए मैं ज़िम्मेदार हूँ। अब आपकी जो होप है मैं उसको पूरी तरह से ही कन्वर्ट करूँगा कि आप ट्रीट हो जाओ। आज फर्स्ट वीडियो है इनके साथ, जब ये 1 महीना हो जाएंगी, अगर मेरे पास दोबारा आएंगी ठीक होने के बाद, आज मैं इनको इंसोल बना के दूंगा। आज सेकंड सेशन है। मैंने दर्द के लिए इनको CBD ऑयल भी दिया है। आज कपिंग भी की है क्योंकि ये दिक्कत ज़्यादा बता रही थी, क्योंकि ये बहुत दुबली पतली हैं, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा थेरेपी इन पे करने की नहीं सोच रहा था, क्योंकि जब भी हम थेरेपी करते हैं स्किन और मसल्स में वेयर एंड टेयर होता है। ठीक है अश्मिता, आज सेकंड एडजस्टमेंट कर रहा हूँ। रिलैक्स करेंगे, हाथ नीचे रखेंगे, छोड़ दीजिए, टाइट मत कीजिए हाथ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, यस, बहुत अच्छे से खुला है। टर्न कर लो मेरी तरफ, करवट ले लो। Relax. Easy. Relax. Breathe out. उस तरफ। Relax. Easy. Easy. एक मिनट सर, बहुत पेन हो रहा है। कहाँ पे, नाक में? ये ये अच्छा, रिलैक्स करो। इजी, सीधा लेटेंगे, बीच में आ जाएंगे। इजी इजी, गर्दन में कोई भी स्ट्रेस नहीं है। आ जाओ, उठ जाओ। व्यूअर्स, आज इनकी ये फर्स्ट वीडियो, हम इसको पब्लिश ही तब करेंगे जब इनके 2-3 सेशन और हो जाएंगे, तब तक एक बहुत फेयर आइडिया मिल जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग अस फर्स्ट डे 2।